Hey my loves, welcome or welcome back to my channel. I hope you all are doing well. So today I'm gonna share my experience on this COSRX AHA 7 Whitehead Power Liquid. So I have used it for 2 to 3 weeks and I have my opinion ready with you all. I'm gonna share my experience with you all, like whether I will recommend this or not, like whether you should go for this one or not, because I had an accident with this product, so I have to share that with you. So stay tuned for that and stay tuned to see like how you can avoid that accident with you. So yeah, if you're interested then please keep on watching, and if you're new to my channel and if you haven't subscribed to my channel, please take a moment to hit on that red subscribe button down below and hit on the notification bell as well, so you never miss any of my videos. And if you're not following me on Instagram, then come and follow me there to stay updated for upcoming videos. And now without wasting a minute, let's get started. So as the products say, it has 7% of glycolic acid, which is not at all a beginner friendly concentration, especially for Indian skin. I prefer 5%, not more than that. Now I thought I have tried 7% of glycolic acid from Dr. Sheth Gulab and Glycolic Toner, and that has worked wonderfully on me. If you have seen my 1 month experience of that chemical exfoliation I was trying for 1 month, jo maine Dr. Sheth ke saath kiya tha, so usme maine peel bhi use kiya tha unka and maine toner bhi use kiya tha. That combo has worked wonderfully. If you haven't seen that video, I will give the link here or in the description box, aap usko check कर लेना. सो दैट हैज़ वर्कड वंडरफुली फॉर मी. एंड मैंने वो एक महीने के लिए यूज़ किया था और उसके बाद मैंने उसको यूज़ नहीं किया. देन माई बैरियर गॉट डैमेज एंड उसके बाद आई वॉज नॉट ट्राइंग एनी केमिकल एक्सफोलिएटर. सो रिसेंटली वैन आई वॉज लाइक यू नो कि मेरा ठीक ही नहीं हो रहा है, एग्जैक्टली इशू क्या है, देन आई केम टू नो कि मुझे वाइट हेड्स हो रहे हैं, जो वाइट हेड्स बाद में पिम्पल्स बन रहे हैं. सो देन आई थॉट लेट्स ट्राई दिस वन आउट बिकॉज इट्स स्पेशली फॉर वाइट हेड्स. सो जब मैंने इसको परचेज किया एंड मैंने इसको जब फर्स्ट वीक में यूज़ किया था, वैन आई वॉज यूजिंग द अर्थ रिदम का 10% नियासिनामाइड, तो मैंने उसमें भी आपको बोला था कि आई एम ट्राइंग अ न्यू प्रोडक्ट, न्यू ग्लाइकोलिक एसिड प्रोडक्ट. सो दिस वॉज द प्रोडक्ट जिसको मैं यूज़ कर रही थी एंड ये मैंने यूज़ किया था फॉर 1 वीक उस टाइम पे. ओके, सो उस 1 वीक में दिस हैज़ वर्कड वंडरफुली. मैंने 2 बार इसको यूज़ किया था, नथिंग हैज़ हैपेंड, एवरीथिंग वॉज परफेक्टली फाइन एंड आई वॉज लविंग दिस वन. ओके, and after that I saw a video on YouTube. So that girl was using it, like the video title and thumbnail was like, you know, the right way to use this whitehead power liquid. Okay, so I thought let's see her because she is more experienced than me when it comes to skincare, because she has been using these actives. She has used a lot of actives, like jitne usne aaj tak product use kiye hain, main matlab kabhi soch bhi nahi sakti utne products try karne ka. So she is a pro. Okay, if I'm making sense, so she is a pro in using all these actives and chemical exfoliators and all that stuff. Okay, so I saw her video and I thought ki okay, wo pichle 4-5 saal se skin care mein hai, products try karti hai, so I think वो ज़्यादा अच्छे से अच्छे से गाइड करेगी कि कैसे इसको यूज़ करना है. सो आई वॉच हर वीडियो. सो द वे शी हैज़ सेंड कि कैसे इसको यूज़ करना है. सो फर्स्ट वीक में मैंने इसको कैसे यूज़ किया था वो मैं बता देती हूँ. इसकी डायरेक्शन में तो लिखा है कि आपको पंप द असेंस ऑन द कॉटन पैड एंड जेंटली वाइप ऑफ द फेस अवॉइडिंग लिप एंड आई एरिया. ओके, सो मैंने कॉटन पे नहीं इसको लिया था, मैंने 1 ड्रॉप दिस साइड एंड 1 ड्रॉप दिस साइड एंड देन मैंने उसको अच्छे से डैब कर लिया था फॉर 1 वीक एंड दैट हैज़ वर्कड वंडरफुली. ओके, ना आफ्टर वॉचिंग दैट वीडियो, अब उसने लिखा तो यही था कि पंप द असेंस ऑन कॉटन पैड. ओके, सो उसने क्या किया था, उसने अब देखो यहाँ पे पंप्स नहीं लिख रखे कि आपको कितने पंप्स लेने हैं. ओके, सो इनिशियली आई वॉज यूजिंग 2 ड्रॉप्स, लाइक 1 पंप हेयर एंड 1 पंप हेयर, तो उसमें 1 ड्रॉप ही निकलती है. आई थिंक बहुत छोटा सा पंप है इसका. सो दैट हैज़ वर्कड वंडरफुली. बट जब मैंने उसका वीडियो देख के लाइक उसने क्या किया था, उसने लाइक शी टुक अ कॉटन पैड एंड शी डिड 1 2 3 4 5 6, इस तरह से उसने 5-6 पंप उस पर लिए लाइक कॉटन अच्छे से वो करके, एंड देन शी हैज़ डैब दैट ऑफ, लाइक उसने इस तरह से डैब नहीं सॉरी उसने इस तरह से प्रेस किया उसको, है ना. सो शी वॉज प्रेसिंग द प्रोडक्ट इन. सो शी सेड कि दैट वे इट वर्क्स वंडरफुली. ओके,
सो मैंने कहा ओके चलो लेट्स ट्राई दैट वे. सो मैंने जब उस वे में इसको यूज़ किया, लाइक आई टुक 3 to 4 pumps और 4 to 5 pumps, आई थिंक 4 to 5 हो गए होंगे. सो उसके बाद जब मैंने उसको अच्छे से इस तरह से मैंने भी उसी तरह से उसको यू नो प्रेस करके उसको अप्लाई किया, एंड आई वॉज लाइक वाओ बहुत अच्छा ग्लो आ गया नेक्स्ट डे. एंड उसके बाद अचानक से यू नो आफ्टर अ डे और सो मुझे यहाँ पे पूरा रेड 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 होना शुरू हो गया. एंड देन उस टाइम मुझे रियलाइज़ नहीं हुआ कि ये क्या है, बट लेटर आई कम टू नो कि आई हैव यूज दिस ऑन द लाइक मैंने इसको उस वे में यूज़ किया, लाइक प्रेसिंग मोशन में मैंने इसको यूज़ किया है. एंड आई थिंक 3 to 4 pumps आर लाइक थोड़े एक्स्ट्रा हो गए. एंड देन आई रियलाइज कि इट्स अ एसिड बर्न. एंड ओ माई गॉड आई फ्रीक्ड आउट कि ऑलरेडी मेरा स्किन ख़राब चल रहा था, ऑलरेडी बैरियर डैमेज था एंड मुश्किल से स्किन ठीक होने लगी थी और ये अब एक और हो गया. सो इस तरफ काफ़ी ज़्यादा यू नो रेडनेस हो गई थी. अभी आप देखो मैंने फाउंडेशन तो लगाया लेकिन स्टिल यू कैन सी दी मार्क्स. सो इसमें एक्नेस 2-3 बड़े बड़े एक्नेस और रेडनेस इतनी गंदी वाली हो गई है ना. बट येस पिछले 15 दिन से आई वॉज़ यूजिंग सम प्रोडक्ट्स जिससे ये काम डाउन हो चुकी है. बस अब हल्की सी इसमें आई थिंक पिगमेंटेशन बची है, बाकी जो जलन थी रेडनेस थी वो ठीक हो गई है. वो कैसे ठीक हुई है मैं आपको बाद में बताऊँगी. सो कमिंग बैक टू दिस प्रोडक्ट नाउ, वन थिंग आई डोंट अंडरस्टैंड वाई दे डोंट मैंशन कि आपको कितने पम्प यूज़ करने हैं और कैसे आपको एग्जैक्ट डायरेक्शन आप में मतलब बहुत ही सिंपल सी डायरेक्शन मैंशन है, विच आई एम वेरी डिसअपॉइंटेड विद दिस वन. बट येस मेरा सजेशन आप लोगों को यही रहेगा कि जब भी आप इसको यूज़ करो तो आप यू नो स्टार्ट विद स्लो. यू नो ये तो अब मैं आपको हर चीज़ में बोलती हूँ कि स्टार्ट विद स्लो एंड लो कॉन्सेंट्रेशन. नाउ दिस 7% इज बिट हाई, सो इफ़ यू आर न्यू ना उसने जिसने यूज़ किया था उसको डाइविंग मोशन में 4 to 5 pumps, शी इज़ अ प्रो, शी हैज़ बीन यूजिंग एक्टिव्स एंड ग्लाइकोलिक एसिड सिंस 3 to 4 years. ओके वो डेली बेसिस पे वो ये 5% है 7% और ये सब वो यूज़ करती है. सो उसको वो सूट कर गया. सो आप भी मेरी तरह बेवकूफ मत बनो इस तरह की वीडियोज़ देख के कि हाँ कोई इसको डायरेक्टली 4-5 ड्रॉप्स पूरे फेस पे लगा रहा है या इस तरह से 2-2 pump लगा रहा है या डायरेक्टली अपने फेस पे अप्लाई कर रहा है. डोंट ट्रस्ट देम ब्लाइंडली, यूज़ योर माइंड. ओके यूज़ योर माइंड एंड टेल योर सेल्फ कि क्या आपको इतनी कॉन्सेंट्रेशन की ज़रूरत है या नहीं. इज़ द प्रोडक्ट इज़ बिगिनर फ्रेंडली. नाउ दे से दैट इट्स अ वेरी जेंटल एंड इट्स अ बिगिनर फ्रेंडली AHA. ओके बट 7% इज़ बिट टू मच फॉर अस, लाइक फॉर इंडियंस 7% इज़ बिट टू मच. सो फॉर मी आई थिंक माई सजेशन टू यू एज अ बिग सिस्टर, अगर आप मुझे एज अ सिस्टर देखते हो, सिस्टर फिगर देखते हो, तो माई सजेशन टू यू इज़ मत इसको यूज़ करो ज़्यादा. कोशिश करो कि इसको पहली चीज़ तो हफ्ते में 2 बार, मैंने 2 बार ही यूज़ किया, उससे ज़्यादा मैंने इसको यूज़ नहीं किया. एंड इसका जो जो प्रोडक्ट लेना है आपको बहुत कम लो, ऐसे ही नहीं कि 4-5-6 pump लेके देन आप उसको यू नो कॉटन को इस तरह से डैप करो. वो वाली गलती मत करना. वो करो अगर आप प्रो हो, अगर आप 3-4 साल से केमिकल एक्सफोलिएशन करते हो, 5% ग्लाइकोलिक एसिड यूज़ करते हुए आपको 3-4 साल हो गए हैं तब आप इसको यूज़ करो, देन देर इज़ नो इशू. अकॉर्डिंग टू मी आई डोंट नो, पीपल से इट्स अ बिगिनर फ्रेंडली बट आई डोंट थिंक सो इट्स बिगिनर फ्रेंडली बिकॉज 7% इज़ टू मच. ओके टू बी वेरी ऑनेस्ट एंड इससे मुझे एसिड बर्न हुआ. नाउ आफ्टर 7% ओके लेट मी टेल यू दी इन्ग्रीडियंट्स ऑफ दिस वन कि इसमें क्या क्या है. सो सबसे पहले ऑफकोर्स इसके अंदर एप्पल फ्रूट वाटर है, इट हैज़ ग्लाइकॉल एंड देन ग्लाइकोलिक एसिड, इसका कॉन्सेंट्रेशन 7% मेंशन है इस पर. उसके बाद इसके अंदर नायासिन अमाइड भी है जिसका कॉन्सेंट्रेशन अराउंड 4-5% है. ओके एंड उसके बाद इसके अंदर अगेन कुछ ह्यूमेक्टेंट्स हैं एंड देन पैंथेनॉल है विच इज़ वेरी सूदिंग एंड डू हैव सोडियम हेलरोनेट एज वेल. सो हेलरोनिक एसिड है, नायासिन अमाइड है, ह्यूमेक्टेंट्स हैं, soothing and calming ingredients hai, and of course like overall it's a good product. I'm not saying it's a bad product, ye bahut acha product hai, but ye hai ki kam lagao aur frequency zyada mat karo, like 2 baar hafte mein 2 baar, that's it, and use only 2 pumps, not more than that, like 1 pump for one side and 1 pump for other side. Okay, like just 2 drops, zyada excess use mat karo, otherwise you gonna end up
बर्निंग योर स्किन एंड फिर आप बोलोगे कि इस प्रोडक्ट ने तो हमारा फेस ख़राब कर दिया। सो मैं नहीं चाहती कि आप लोग भी मेरी गलती रिपीट करो और अपनी स्किन को ख़राब करो। प्लीज़ टेक केयर ऑफ़ योर स्किन एंड डोंट ओवरडू विद एनी प्रोडक्ट। सो दैट्स माय रिव्यू ऑन दिस वन, और यू कैन से आई एम नॉट सेइंग इट्स अ रिव्यू, दैट्स माय एक्सपीरियंस विद दिस वन। फर्स्ट वीक वाज फैंटास्टिक, आई लव दिस वन, बट सेकेंड वीक जो मैंने दूसरे वे में इसको यूज़ किया वो गलत था, बिकॉज मैंने ज़्यादा इसका अमाउंट यूज़ कर लिया था जो आपको यूज़ नहीं करना है। इसके सिर्फ आपको 2 ड्रॉप्स यूज़ करने हैं, वन ऑन वन साइड एंड अदर ऑन अदर साइड। नेक पे आपको लगाना है तो वो अलग से एक ड्रॉप लेके लगा लीजिएगा, बट 5-6 पंप इसके मत लगाना, वो मैं रिकमेंड आपको नहीं करूँगी। सो या दैट्स ऑल अबाउट दिस प्रोडक्ट एंड दैट्स ऑल अबाउट माई एक्सपीरियंस ऑन दिस वन। आई होप यू फाउंड दिस वीडियो हेल्पफुल। इफ़ यू डू, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम। आई विल सी यू इन माई नेक्स्ट वीडियो। टिल देन टेक केयर एंड स्टे ब्यूटिफुल। Bye-bye.